तो अब हम इसको मम्मा छान रही है। एफिशिएंट होता है बच्चों के लिए, बस इतना इतना काढ़ा। इसको बड़े भी पी सकते हैं, बच्चे भी पी सकते हैं। कफ कोल्ड के लिए बहुत अच्छी होम रेमेडी है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 6 जनवरी और देखिए दिल्ली एनसीआर में कितना फॉग हो रहा है। 2-3 दिन से बिल्कुल भी धूप नहीं खिली है और मुझे ना थोड़ा सा कफ कोल्ड भी हो रहा है। तो आज मम्मा इसलिए मेरे लिए एक स्पेशल काढ़ा बना रही हैं। तो चलिए देखते हैं मम्मा कैसे बनाती हैं वो स्पेशल काढ़ा। और जब मम्मा वो काढ़ा बनाती है तब मुझको बहुत रिलीफ मिलता है और मैं 2-3 डेज में ठीक भी हो जाती हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बन रहा है काढ़ा। तो अब मैं अंदर आ गई हूँ और चलिए देखते हैं मम्मा ने क्या क्या सामान निकाला है। मम्मा आपने क्या क्या सामान निकाला है? ये काढ़ा बनाने के लिए हाँ मैंने आपको कफ कोल्ड हो रहा है ना मान्या? यस, तो फिर आप जब ये काढ़ा पीते हो तो आपको कैसा रिलीफ? बहुत रिलीफ मिलता है ना? बहुत अच्छा लगता है। बहुत अच्छा लगता है। और कैसा टेस्ट में कैसा लगता है? सो यमी। तो यम्मी। आप देखो ये काढ़ा बनाने के लिए ना मैंने ये लिए कुछ लौंग, क्लोव्स, हाँ, एक छोटी इलायची ली है, हाँ, एक लिया है अदरक, हाँ, आधा और इंच 2 छोटी इलायची, अदरक, आधा इंच अदरक, हाँ, 2 छोटी इलायची ले लिए, एंड एक बड़ी इलायची, एक बड़ी एंड इलायची, दालचीनी ऑल्सो, दालचीनी लिए। ये हमने लिया है वाटर, ये 1 गिलास है, अभी हम 1.5 गिलास पानी हाँ, यूज करेंगे इसमें, है ना? हाँ, और ये हमने लिया अजवाइन, अजवाइन, ये कितनी? आधा चम्मच अजवाइन, हाँ, and हाफ टी स्पून। और हमने एंड 7 to 8 ब्लैक पेपर, 8-10 दाने ब्लैक पेपर के लिए। और इसमें अभी हमें 2 चीज़ें और चाहिए। तो हमें चाहिए अभी तुलसी के पत्ते। तो वो तुलसी के पत्ते ना, हाँ, कहाँ से लेंगे हम? अन्य अपने गार्डन से बाहर से लेंगे। चलो प्लग करो, तुलसी के पत्ते प्लग करो। 7 to 8 लीव्स, हाँ, आप 7 to 8 लीव्स तुलसी की प्लग करेंगे, है ना? बस हो गए? दिखाओ, और ले लो, तो भी नहीं हुए। बस हो गए, चलो, है ना? बस ये नीचे मत उठाओ। दिखाओ कितने प्लग हो गए? बहुत सारे। हाँ, इट इज 9 to 10। 9 to 10 बहुत सारे प्लग कर लिए अन्य ने। अब इनको वॉश कर लेते हैं। ओके, कैन आई वॉश? हाँ, वॉश करके फिर हम बनाएंगे काढ़ा। तो इधर मैंने ये वॉश कर लिए तुलसी के पत्ते। हाँ, तो चलिए देखते हैं मम्मा कैसे बनाएंगी काढ़ा। तुलसी के पत्ते भी वॉश हो गए, अब हम काढ़ा बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक स्टील का पैन ले लिया है। और जब भी आप बच्चों के लिए कोई भी चीज़ बनाएं तो हमेशा मैं आपको कहूँगी कि स्टेनलेस स्टील के बर्तन ही यूज़ किया करें। एल्युमिनियम या फिर कोटिंग वाले जो बर्तन होते हैं ना, वो बच्चों के लिए बिल्कुल यूज़ नहीं करने चाहिए क्योंकि वो हार्मफुल होते हैं। ओके, तो स्टील के बर्तन में हम इसमें 1.5 गिलास पानी डालेंगे। इसमें ये पैन हमने रख लिया और इधर हम वाटर डाल रहे हैं। ये हम डालेंगे 1.5 गिलास पानी, है ना? 1 गिलास हो गया। हाँ। हाफ गिलास और डालेंगे। और फिर अब हम इसमें हाफ गिलास पानी और डाल रहे हैं। तो ये कितना हो गया? अब ये 1.5 गिलास पानी हो गया है। 1.5 गिलास पानी हो गया है। और एक ऐसा खरड़ बोलते हैं, क्या इसको बोलते हैं? ओखली, मोर्टार एंड पेसल इसको बोलते हैं। ये ले लेंगे, ठीक है? इसमें हम ये सारी चीज़ें कूटेंगे। पहले हम इसमें ड्राई वाली चीज़ें कूटेंगे। कहना है? हाँ, इसको पकड़ो, ये करो, लो ऐड करो उसमें। ये डालेंगे हम पहले। अजवाइन डालेंगे, ब्लैक पेपर, सब कुछ डालो, लेकिन ड्राई वाला। ये अदरक और को लास्ट में करेंगे। ओके। हाँ, अभी इसमें एक चीज़ और डलेगी लास्ट में। हाँ, वो लास्ट में डालेंगे। इलायची, लौंग एंड दालचीनी। दालचीनी। नाउ इसको आप कूट लो। इसको ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है। ओके, कैसा करना है पता है? नॉर्मल, मोटा मोटा सा, बस बस। तो ये देखिए मैंने ये क्रश कर लिया है। मम्मा ये अच्छे से क्रश हो गया ना? बस इतना ही हमें कर रखना है। मोटा मोटा सा ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। और ये जो पानी गर्म हो रहा है ना, इसमें इसको हम ऐड कर देंगे। हाँ, इसमें, ठीक है? ये हो गया। यस। और अब हम क्या करेंगे? क्रश करेंगे क्या? जिंजर और ये तुलसी के पत्ते, ये सब क्रश करेंगे। हो गया ना? हाँ, बस इतना ही करना है इसको। और ये लेकर के इसको हम वाटर में ऐड कर देंगे। इस वाटर में ऐड कर दिया, वाटर में, है ना? ये भी डाल दिया। काढ़ा रेडी हो जाएगा।
बस ये काढ़ा अब इसको बॉईल करेंगे। यस। और अब हमें कितना बॉईल करना है इसको, इतना बॉईल करेंगे कि ये जो हमने 1.5 गिलास पानी डाला है ना, हाँ। तो ये 3/4 रह जाए, यानी पौन गिलास पानी रह जाए। आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। 1.5 गिलास पानी को हमें रिड्यूस करके 3/4 तक करना है। बस इसको धीरे धीरे बॉईल होने देंगे। और इसमें अभी एक चीज़ और ऐड करेंगे जो हम लास्ट में ऐड करेंगे वीडियो के। बहुत स्पेशल इंग्रेडिएंट। हाँ, जो इसको टेस्ट देगा। हाँ। है ना, तो वो हम लास्ट में ऐड करेंगे। जब ये रेडी हो जाएगा बनके तो हम इसमें ऐड करेंगे। तब तक हम इसको बॉईल होने देंगे। और इसको बॉईल होने में कितना टाइम लगेगा बताऊं? हाँ। कम से कम लगेंगे इसको 10 मिनट या 15 मिनट, 10 से 15 मिनट लगेंगे। और इसको हमें सिम फ्लेम पर ही बॉईल करना है, ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे नहीं करना, बस सिम फ्लेम पे इसको बॉईल करते रहेंगे। और मम्मा जो स्पेशल लास्ट का इंग्रेडिएंट है वो लास्ट में डलता है। हाँ, वो लास्ट में डलता है, जब ये रेडी हो जाएगा तब डालेंगे इसको। अब ये इसमें 5 मिनट्स बाद इसमें सिम फ्लेम पे बॉईल आ गया है अच्छा सा। और इसको हमें तब तक और बॉईल करना है जब तक कि ये जो काढ़ा, जो 1.5 गिलास पानी हमने लिया है ना, ये रिड्यूस होके 3/4 रह जाएगा। और जितनी भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं, जो भी मसाले, अदरक, तुलसी वगैरह जो भी डाला है ना इसमें, उसका अच्छे से इसमें फ्लेवर आना चाहिए। उनकी सारी प्रॉपर्टीज़, जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, वो अच्छे से इस पानी में आ जाएंगी। तो फिर बस ये बहुत यूज़फुल होता है कफ और कोल्ड के लिए। और यम्मी भी लगता है। हाँ, बच्चों को यम्मी भी लगता है। और इसको कैसे पिया जाता है, कब इसको देना चाहिए, उसका भी बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। तब तक देखते रहिए। और अब ये काढ़ा पकते पकते इसको 10 मिनट हो गए और ये बिल्कुल अब रिड्यूस हो गया है, अभी काफ़ी कम हो गया है। और अब इसमें इसके जो हमने इसमें मसाले डाले हैं उसका भी फ्लेवर आ गया, कलर भी आ गया है इसमें। बस यही कलर हमें चाहिए और इतना ही हमें इसे पकाना है, इससे ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे। अब हम इसको गैस ऑफ करने से पहले अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट और डालेंगे जो इसको टेस्ट देगा। वो क्या इंग्रेडिएंट है? सॉल्ट। हाँ, 2 चीज़ें हैं देखो, एक तो ये सॉल्ट। हाँ, अब जो भी चीज़ पसंद हो आपके बच्चों को वो आप डाल सकते हैं। या गुड़? सॉल्ट या गुड़। अगर मीठा पसंद है तो उसमें थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से गुड़ डाल देंगे। और अगर बच्चों को नमकीन पसंद है तो वो थोड़ा सा हम सॉल्ट डाल देंगे। तो माने तुम्हारे लिए क्या डालूंगी मैं इसमें? आपको नमकीन पसंद है ना? Yes. तो बस इसमें टेस्ट के हिसाब से मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दूंगी। और अब ये इसको मिक्स कर लेंगे। और सॉल्ट कौन सा है? सेंधा नमक। हाँ, इसमें हमें केवल सेंधा नमक, पिंक सॉल्ट, हाँ सेंधा नमक ही यूज़ करना है, क्योंकि सेंधा नमक जो होता है वो कफ नाशक होता है। उसकी प्रकृति होती है, वो कफ को रिमूव करता है। तो हमें इसमें सेंधा नमक ही यूज़ करना है। और बस अब हम इसको बंद कर लेंगे और इसको छान लेंगे। ये काढ़ा रेडी हो गया है। अब छानेंगे। अब छान के यूज़ करेंगे, है ना? यस। और ये देखो कितना रह गया मान्या। देखो हमने कितना पानी डाला था इसमें? हमने इसमें 1.5 गिलास पानी डाला था। और ये हाँ, ये कम रह गया, आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा, बस आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा है। बस हमें 1.5 गिलास पानी पकते पकते ये इतना रह गया है। हाँ। है ना? तो बस ये हमारा काढ़ा रेडी हो गया। काढ़े को हमें इतना ही पकाना होता है कि वो रिड्यूस होके काफ़ी कम रह जाए, लगभग स्टीम बन जाती है, हाफ क्वांटिटी में रह जाए। और ये इतनी क्वांटिटी में, अब ये वाला काढ़ा जो है मान्या, कितनी क्वांटिटी में आपको देना है ना, और कब देना है ये मैं अब आपको बताऊंगी। और बच्चों को इसका केवल हम हाफ कप काढ़ा देंगे, और हाफ कप काढ़ा बहुत सफिशिएंट होता है बच्चों के लिए। बस इतना काढ़ा, हाफ कप से भी थोड़ा कम ही है ये। और हाफ कप काढ़ा जो है बच्चों के लिए बिल्कुल सफिशिएंट है। और इतना ही काढ़ा अब मैं मान्या को दूंगी। और बिल्कुल नहीं होती, इतना ही काढ़ा बहुत इफ़ेक्टिव होता है बच्चों के लिए। और बस ये देखिए मेरा रेडी हो गया है। और इसको बड़े भी पी सकते हैं, बच्चे भी पी सकते हैं। कफ कोल्ड के लिए बहुत अच्छी होम रेमेडी है। और इसको देने का सही टाइम होता है बच्चों को रात के समय, जब बच्चे सोने जाते हैं ना, उससे पहले इसको हमें बच्चों को देना चाहिए। और उससे क्या होता है कि ये काढ़ा जो है रात भर अपना असर करता है, और सुबह बच्चों का जो गला है,
नाक है वो बिल्कुल क्लियर रहती है सुबह सुबह। और कफ इससे जल्दी ही 2-3 दिन के काढ़ा पियेंगे, इससे रिलीफ मिल जाता है। It is so yummy. कैसा टेस्ट है? So salty but yummy. यम्मी, मिर्ची लग रही है। No, it is like soup. सूप। चलो पी लो आप, है ना, और जल्दी से अच्छे हो जाओ मान्या। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं? अगर थोड़े से भी पसंद आते हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।